सुबह हो गई, खेत जाना पड़ेगा। दोनों भाई कहाँ चला गया? कितना मजा आ रहा है झूला झूलने में, है ना भैया? तुम दोनों यहाँ बैठे हो, जाओ जाके खेत देख के आओ, जल्दी जाओ। ओ नो भैया, देखो खेत का क्या हो गया है। खेत तो सूना पड़ा हुआ है। चलो बापू को बोलते हैं, कोई अच्छा सा सब्जी उगा गया खेत में। देखो भैया, हमारा खेत कितना बढ़िया लग रहा है। हाँ भैया, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। 1 week later. Hey, hey! Hey, hey!